بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, پھر سے ہم استقبال کرتے ہیں آپ کے بہترین شو میں جس کا نام ہے روزہ اور صحت. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے بات کی تھی کہ کس طرح سے وقت پہ کھانا نہ کھانے سے کس طرح سے ڈائجسٹو سسٹم میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے اور انسان کتنا لیزی ہو جاتا ہے, یا یوں کہیں کہ انسان مجبور ہو جاتا ہے کام نہ کرنے سے. تو آج ہمارے ساتھ علی ٹی وی اسٹوڈیو موجود ہیں ہمارے ساتھ ذاکرہ ڈاکٹر نیلم وکیل, استقبال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ ڈائجسٹو سسٹم ایک پوائنٹ پہ آ کے رک جاتا ہے یا لوور ڈاؤن ہو جاتا ہے, یا اور یہ بھی بتایا تھا آپ نے کہ کھانا نہ کھانے سے, وقت پہ کھانا نہ کھانے سے کس طرح سے انسان کی جو انرجی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے. اور ہم نے یہ بھی ایک پوائنٹ پڑھا تھا کہ کس طرح سے روزہ رکھنے سے, یا یہ سحری یا ہم جو ڈنر کرتے ہیں یا افطار کرتے ہیں, اس پہ بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ اگر ہم لائٹ کھانا کھاتے ہیں تو ہمارا ایک نظام بن جاتا ہے ماہ مبارک الرمضان میں. تو آج ہم یہ بات کرنا چاہیں گے, آپ سے ڈسکس کرنا چاہیں گے کس طرح سے روزہ ہمیں ویکنیس بنا دیتا ہے یا فریش فیل کراتا ہے. یعنی لائک بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا آپ کا کوشچن اس طرح سے کہ یعنی روزہ رکھنے سے ہم ویک فیل کرتے ہیں یا فریش فیل کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ کیا سوچتے ہو, آپ کے حساب سے کیا ہونا چاہیے روزہ رکھنے سے, کیا ہم ویک فیل کرنا چاہیے ہم کو یا فریش فیل کرنا؟ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ لیزی فیل کرنے لگتے ہیں, وہ دن بھر کام نہیں کر پاتے, جی, یا نزدیک جب افطار کے نزدیک آتا ہے تو وہ فوراً اٹھ جاتے ہیں لائک افطاری تیاری کرنے میں, لیکن ہول ڈے جو ہوتا ہے وہ سونے میں گزار دیتے ہیں, یہ پایا جاتا ہے. یا کوئی بچہ اگر روزہ رکھتا ہے یا فاسٹ کرتا ہے تو وہ بھی ایسا, اس کی ایک وہ شکایت ہوتی ہے ماں سے کہ مجھے بھوک لگ رہی ہے, پیاس لگ رہی ہے, کمزوری کا احساس ہو رہا ہے. تو یہ موسٹلی دیکھا جائے تو لوگوں میں یہی ہے کہ روزہ رکھنے سے ویکنیس آ جاتی ہے. جی بالکل, یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہمارے روٹین کے اوپر, اٹ ڈیفرز فرام پرسن ٹو پرسن. ایج فیکٹر میٹر کرتا ہے, ہمارا ہیلتھ فیکٹر میٹر کرتا ہے, ہمارا جاب میٹر کرتا ہے. یعنی اگر ایک ایسا بچہ ہے جو جسٹ بالغ ہوا ہے, جس کا یہ فرسٹ سیکنڈ ایئر ہے روزہ رکھنے کا, تو لازمی ہے کہ ان کو تھوڑی ویکنیس فیل ہوگی. سیکنڈلی, کیونکہ مجھے عادت نہیں ہے روزہ رکھنے کا, الحمدللہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ماہ رجب اور ماہ شعبان کے پورے روزے رکھتے ہیں, ایٹ لیسٹ مور دین 50% وہ لوگ روزہ رکھتے ہیں, تو وہ ان کو ہیبٹ ہے تو شاید ان کو تھکان نہیں لگتی. یعنی ماشاء اللہ وہ لوگ جو ماہ شعبان کے مکمل روزے رکھتے ماہ شعبان میں فیل کرتے ہیں وہی ماہ رمضان, ہاں, تو ان کو یعنی وہ ایک عادت میں آ چکا ہے, ان کا باڈی عادت میں آ چکا ہے, تو ان کو تھکان نہیں فیل ہوتی. مگر کیونکہ میں نے اتنے روزے رکھے نہیں ہیں, میری باڈی کو ہیبٹ نہیں ہے, تو اٹس آبویس کہ مجھے تھوڑا بہت تو ویکنیس فیل ہونے والا ہے. تو ایک تو یہ ہے کیونکہ ہم روز دن میں 3 بار 4 بار کھانے والے, اور اب اگر ہم بالکل فور فیو آورس کنٹینیوسلی ہم پانی بھی نہیں پی رہے تو تھوڑی ویکنیس کا احساس ہوتا ہے. دین اگین اگر ہمارا جاب کچھ اس طرح سے ہے کہ ہم دھوپ میں جا رہے ہیں, اور اب تو مئی مہینے میں ہمارے ماہ رمضان ہے, تو جو سمر کے اعتبار سے بھی اگر ہم دھوپ میں گھر سے نکلتے ہیں تو تھوڑا ویکنیس فیل ہوتا ہے. اگین ایج فیکٹر ہے, یا اگر ہم کسی مرض میں مبتلا ہے, میں پہلے سے بیمار ہوں اور پھر میں نے کوشش کی ہے روزہ رکھنے کی, تو پھر اس میں تھوڑی تھکان محسوس ہو سکتی ہے. تو یہ تو آبویس ہے, لیکن ایک جو بڑا ڈر کا حصہ ہوتا ہے وہ سائیکولوجیکل ہوتا ہے, جو خاص طور پہ اگر نوجوان کو یہ کہتا ہے کہ میں کیسے روزہ رکھوں, تو یہ ایک سائیکولوجیکل فیکٹر ہوتا ہے کہ ہم نے پہلے سے اپنے برین کو اور اپنی باڈی کو ایک میسج دے دیا ہے کہ میں تھک جانے والی ہوں یا مجھے بھوک لگنے والی ہوں, ذہن میں بیٹھ چکی ہے, بیٹھ چکی ہے. Yes. ہاں, یہ کیوں ہوتا ہے, کیونکہ سی واٹ وی تھنک دیٹ از واٹ وی بیکم. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم سوچتے میرے ساتھ آج کچھ بہت برا ہونے والا ہے, ہونے والا ہے کچھ تو آج برا ہونے والا ہے, حقیقت میں ہوتا ہے, اٹ ہیپنس. دیٹ از جسٹ بیکاز وی آر ایکچولی گیونگ دا سگنلز ٹو آور سیلف کہ ہاں یہ ہونا ہے. اینڈ وین اٹ ہیپنس تو
we can't defend it. हाँ, और हम कहते हैं कि मैंने कहा था ये होगा. हाँ, and then we bear also कि वो बुरा हो रहा है. वी एक्चुअली एक्सपेक्ट कि आज कुछ गलत होना ही चाहिए क्योंकि मुझे गलत फील हो रहा है. तो माह रमजानुल मुबारक में इनिशियल डेज जो फर्स्ट फ्यू डेज है फास्टिंग के, तभी तो एटलीस्ट ये एक अगर साइकोलॉजिकली अगर मैंने अपने आप को ये मैसेज दिया है कि या अल्लाह मैं कैसे रोज़ा रखूंगी, या अल्लाह ये इतना लंबा रोज़ा, यानी कुछ जैसे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उस तरफ जैसे हम देखते हैं कि अराउंड इवन 20 आवर्स के रोज़े भी होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मोमिनीन रखते और हम दुआ करते कि अल्लाह उनकी तौफीकात में खूब इजाफा करे. तो इतने लंबे रोज़े, इतना लंबा दिन, लेकिन अगर मैं पहले से अपने आप को कहूँ कि नहीं मैं नहीं रख पाऊंगी, नहीं मुझसे नहीं होगा, या मुझे भूख का एहसास होगा, या मुझे बस पूरा दिन सो के निकालना है, मैं आज कोई काम नहीं करने वाली क्योंकि मैंने रोज़ा रखा, तो दिस इज़ बाउंड टू हैपन, ये होगा. जैसे फॉर एग्जांपल हम देखते ना कि कॉकरोच थ्योरी है जी. कि इंसान लाइक कॉकरोच करता कुछ नहीं है, लेकिन अगर एकदम से आ जाए हमारे करीब तो हम डर जाते हैं. अगर ऐसे इट्स अ फियर इनसाइड, नॉट एक्चुअली नथिंग इज गोइंग टू हैपन, लेकिन ये एक फियर है इंटरनली, क्योंकि अगर अभी कॉकरोच आके मेरे हाथ पे बैठ जाए तो ऑब्वियस मैं चिल्लाऊंगी. आई जस्ट ट्राई टू पुश इट अवे. क्यों? क्योंकि मुझे उससे डर लग रहा है, जबकि आई वेरी वेल नो कि ये मुझे कुछ नहीं करने वाला. तो उसी तरह हकीकत में शायद हमको भूख नहीं लगती, जैसे हमने शायद पिछले एपिसोड में भी देखा था कि एटलीस्ट 11-12 इन द नून, तब तक हमको शायद भूख का एहसास नहीं होना. हाँ, प्यास का एहसास हो सकता है कि मैंने सहरी में पानी पिया था तो मुझे हो सकता है कि प्यास का एहसास हो, लेकिन भूख नहीं लगनी चाहिए. अगर मैंने प्रॉपरली सहरी की है तो अभी तो वही पार्ट मेरा डाइजेस्ट हो रहा है तो मुझे भूख नहीं लगनी है, मगर क्योंकि मैं ऑलरेडी सोच रही हूँ कि भूख लगेगी और इस तरह से मैं अपने आप को उस तरफ ले जा रही हूँ कि नहीं अब मुझे भूख भी लग रही है, मुझे थकान भी लग रही है, मैं वीक भी हो रही हूँ. लेकिन हकीकत में देखा जाए तो फास्टिंग हमको बहुत ही फ्रेश फील करवाता है. यस, देयर इज अ साइंटिफिक रीजन फॉर दैट. फास्टिंग से हम बहुत ही फ्रेश फील करते हैं. यानी आमतौर पे जब हम देखते हैं ना कि लोग सुबह उठते तो कहते हैं कि हम बस हम सो लिए, और लाइक इवन यानी 10-12 घंटे की नींद होने के बाद भी हम कहते हैं आज फ्रेश नहीं लग रहा है, उठने का दिल नहीं कर रहा है, बॉडी बहुत ही लेथार्जिक हो रही है. अगर हम ये सवाल करते हैं लोगों से कि आपने क्या किया माह रमजान में, और उनका आज का स्केड्यूल भी पूछे तो उनका जवाब ये होता है कि जी हमने आधा दिन तो सोने में ही निकाल दिया. सोने में, जब वो शाम का वक्त आता हो रहता है तो तब वो इफ्तार की प्रिपरेशन तैयार. यहाँ पे भी हम देखो ना, बिल्कुल नेचर के खिलाफ जा रहे जी. हमसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आप इफ्तार कर रहे हो, आप इशा की नमाज पढ़ रहे हो, वी वांट टू ईट समथिंग, ठीक है, और नमाज इशा के बाद या वक्त इशा के बाद या मिडनाइट नमाज शब तहज्जुद के बाद फिर आप सो जाओ जी. जो लाइक मिडनाइट में नमाज पढ़ते हैं, वरना बेहतरीन वक्त तो नाजरीन को पता है सुबह के करीब होता है, लेकिन ठीक है इशा के बाद या एक उस बिफोर मिडनाइट हम सो जाए, और फिर हम सुबह 4:30 जो हम सहरी के लिए उठे तो वो सो जाना हमको बेनिफिट देगा, बनिस्बत इसके कि हम सहरी करके सो गए और हम 12 बजे तक सो रहे हैं, तो वो फिर हमारी बॉडी को नुकसान दे रहा है. लेकिन हकीकत अगर देखा जाए कि हम वो पीरियड में जो सो जाते हैं लाइक फ्रॉम इफ्तार, नॉट इफ्तार टू सहर, मगर सम वॉट इन बिटवीन नमाज के बाद, तो वो हमको बहुत ज्यादा फायदा दे रहा है. और अपार्ट फ्रॉम माह रमजान That is benefiting for us. क्योंकि ये एक वो फेज है कि जब हमारा बॉडी, जैसे हमने लास्ट एपिसोड में डिस्कस किया था कि बॉडी में मेटाबॉलिज्म हो रहा है जी. तो एक उस 9 o'clock के बाद, एक फेज के बाद, एक वक्त के बाद हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो लोअर डाउन हो जाए, ठीक है, यानी अब वो हमको सिग्नल दे रहा है कि बस स्टॉप ईटिंग, क्योंकि तुम खाते जा रहे हो तो हम डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे. यू स्टॉप ईटिंग बिकॉज आई वॉन्ट टू डू माई वर्क. और आमतौर पे लाइक जनरली 24 आवर्स हमारे बॉडी में मेटाबॉलिज्म हो रहा है, बट देन एक रात का वक्त वो है कि जो मेटाबॉलिज्म के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत ही मुफीद वक्त है. यानी वो जो मिडनाइट है लाइक फ्रॉम मे बी 10 to 4, ये जो रात का वक्त है, या 12 to 4, जो अलग अलग स्टडीज अलग अलग टाइमिंग दे रही है, मगर अप्रोक्सीमेटली वो नियर बाय आता है, तो वो जो टाइमिंग है दैट इज द टाइम कि हमारी बॉडी में न्यू सेल्स रीजनरेट होते हैं,
सेल्स रिपेयर होते हैं, यानी अगर मैं बीमार हूँ, मेरे बॉडी के किसी पार्ट में, किसी सेल्स में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो वो जो रिपेयरिंग का वर्क है, मैं सिंपल वर्ड्स ले रही हूँ नाजरीन के लिए, कि जो रिपेयरिंग होना है, जो जो न्यू सेल्स को फॉर्म होना है, जो रीजनरेशन होना है, वो उस वक्त होता है, वो मिड नाइट फेज में. और फिर वही टाइम है कि पूरा जो अब रिपेयरिंग हो रहा है, ठीक है, रिपेयर होने के बाद क्या होता है कि अब अगर सपोज हमारे घर में कोई रेनोवेशन का काम चल रहा है, तो रिपेयरिंग होने के बाद यहाँ वहाँ थोड़े कचरे बिखरे होते हैं. अब अगर हम अर्ली मॉर्निंग उठ जाएंगे और हम, अच्छा ये जस्ट फॉर ऑब्जर्वेशन और हमारे एक इल्म जानकारी के लिए, कि ये जो अगर हम सो जाते हैं तो ही ये काम होता है, जागते इंसान में नहीं होता, नहीं, बॉडी नीड्स रेस्ट. वी गिव आवर ऑर्गन्स रेस्ट, आउटर ऑर्गन्स उसको रेस्ट देते हैं. रेस्ट चाहिए, हमारी फिजिकल बॉडी को रेस्ट चाहिए. माइंड में भी वर्क कर रहा है. अक्सर लोग ये कहते हैं कि माई माइंड इज वर्किंग, हम सो रहे हैं मगर हमारा जहन चल रहा है, दैट इज अ डिफरेंट टॉपिक. लेकिन मेरी फिजिकल बॉडी नीड्स रेस्ट, तो वेन आई एम रेस्टिंग नाउ, तो ही ये रीजनरेशन ऑफ सेल्स का काम होगा. और ये मेटाबॉलिज्म फास्ट होगा, बेटर होगा, यानी दिन भर तो हो रहा है, दैट इज अ नेचुरल प्रोसेस, 24 आवर्स मेटाबॉलिज्म होता है, लेकिन उस वक्त वो बहुत ही अच्छे से हो रहा है. ये आम दिनों में भी ऐसे, आम दिनों में भी, आम दिनों में भी, क्योंकि अगर हम 9 o'clock को खाना बंद कर देते, 10 बजे तक हम टू बेड सो जाते, तो उसके बाद यानी हम बहुत ही हेल्दी लाइफ जी रहे हैं. और फिर वो जो पूरा काम हो जाता है सुबह होते होते, यानी वो अब जिसे हम कहते हैं, मैं सिंपल वर्ड्स ले रही हूँ, कि रिपेयरिंग का काम होने के बाद जो कचरा फैलता है उसे हम कहते हैं टॉक्सिन्स, जहरीले मादे, यानी वो जो हमारी बॉडी खारिज करना चाहती है, रिमूव करना चाहती है, एलिमिनेट करना चाहती है, कि वो जो कुछ गैसेस होते हैं, कुछ ऐसे जहरीले टॉक्सिन्स होते हैं जो अब बॉडी में मेटाबॉलिज्म के बाद बच गए, इसको थ्रू आउट करना है, इसे निकालना है. और ये कब निकलेगा, जब हम सुबह उस वक्त में उठते जिसको हम कहते हैं फज्र का वक्त, और ये उसी वक्त निकलेगा. ऑल डे लॉन्ग थोड़ा बहुत निकलेगा, फ्रॉम यस यस, हाँ अल्लाह ने, यानी कितना, मैंने जो फर्स्ट एपिसोड से मैं कह रही हूँ कि अल्लाह ने हमारी बॉडी को एक बायोलॉजिकल साइकिल दी है कि कितने बजे कौन सा ऑर्गन बेटर वर्क करेगा, कितने बजे डाइजेशन होना है, कितने बजे उसको बाहर निकालना है, ये सब अल्लाह सुबहान व तआला ने हमारे लिए डिजाइन किया है. लेकिन हम जब नेचर के अपोजिट जा रहे हैं, यानी अगर हम सुबह 4 बजे उठ जाते हैं या सुबह फज्र के वक्त, सुबह सादिक के वक्त जब हम उठ जाते हैं, तो वो जो टॉक्सिन्स है ना, नेचुरली हमारी बॉडी से खारिज हो जाएगी, एक्सक्रीट हो जाएगी, मे बी ड्यू टू स्वेट, बावल्स से निकल जाते हैं, टॉयलेट में निकल जाते हैं, या किसी और तरीके से, मगर ये बॉडी से खारिज हो जाते हैं. लेकिन अगर मैं सुबह 4 बजे ना उठूँ, मसलन माह रमज़ान हो या कोई और दिन हो, हमने सहरी भी नहीं की और हम उठे भी नहीं और आराम से हम 11 बजे उठ रहे, तो हम उठ तो गए मगर वो टॉक्सिन अब बाहर नहीं आ रहे, वो बाहर नहीं आएंगे, वो थ्रू आउट नहीं करेंगे, बॉडी को कोई सोर्स नहीं मिल रहा है थ्रू आउट करने का, तो वो टॉक्सिन्स मेरे बॉडी में है, एंड आई एम फीलिंग लेजी, आई एम फीलिंग वेरी लेजी. अच्छा, दिस गोज इवन इन माहे रमज़ान, क्योंकि हमारा एक निज़ाम है बट आई एम नॉट फॉलोइंग. जनरली हम देखते हैं यूथ के अंदर कि सारी रात या क्रिकेट खेल रहे हैं या बाहर है या हम पता नहीं क्या क्या खाने के लिए जा रहे हैं. स्पोर्ट्स है, दो स्पोर्ट्स जो बहुत फेमस है, कैरम, हाँ, और एक बैडमिंटन, जिसे बैडमिंटन है. दीस टू स्पोर्ट्स आर वेरी फेमस इन माहे रमजान मुस्लिम मुसलमानों के. इट्स अ पार्ट ऑफ माहे रमजान. ये नहीं किया तो जैसे हमने रोजा नहीं रखा. लेकिन आफ्टर इफ्तार मोस्ट प्रोबेबली वी सी चिल्ड्रन ऑन द स्ट्रीट्स प्लेइंग दिस टू स्पोर्ट्स, राइट? सो इट्स वेरी मच, यू नो, इट्स काइंड ऑफ एक बहार है या एक काइंड एक सिंबल है माहे रमजान. हां, एक रौनक है. उस तरह से हम देखें तो ये माहे रमजान मुबारक एक रौनक है कि चलो कुछ डिफरेंट हमको महसूस हो रहा है. बट देन बॉडी वाइज और हेल्थ बेनिफिट वाइज अगर हम देखें, तो जो हमको जल्दी सो के, जल्दी उठ के, जल्दी खाना है, जो 4 AM जो हमको ब्रेकफास्ट करना है, सहरी करनी है, वो हम नहीं कर पा रहे क्योंकि हम रात जागे हैं. तो हमने अभी तो इफ्तार डाइजेस्ट नहीं हुआ. अच्छा, इफ्तार तो चलो खैर हो गया, लेकिन उसके बाद अब 9 बजे मुझे फालूदा पीना था, फिर 11 बजे मुझे मालपुआ खाना था, अच्छा मेरा कस्टर्ड तो बाकी रह गया. तो ये जो चीजें जो हम कॉन्स्टेंटली खा रहे, और फिर सहरी करना, और फिर 12, हाँ, ओवरलोड हो गया, और फिर 12 बजे तक सोते रहना, तो यहाँ पे हम अपनी बॉडी को ओवरलोड तो कर रहे मगर टॉक्सिन्स को बाहर आने नहीं देते. इंस्टेड हमें क्या करना चाहिए, जैसे आपने कहा कि हमें 10 बजे भी खा रहे हैं, 11 बजे भी खा रहे हैं, तो उसका इंस्टेड क्या होना चाहिए? उसके इंस्टेड हम जल्दी
इफ्तारी कर ले, इफ्तारी के बाद अगर भूख है तो थोड़ा बहुत हम बिफोर टेन टू नाइन तो खैर बहुत जल्दी हो जाएगा बॉम्बे लाइफ स्टाइल के हिसाब से, बट बिफोर टेन एटलीस्ट हम कुछ खा लें, आराम करें, रेस्ट करें, या थोड़ा बहुत जैसे तिलावत कुरान करें और बस, और फिर अर्ली मॉर्निंग उठ जाए तो बॉडी अपना काम करेगा। लेकिन अगर हम अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं, हमारे टॉक्सिन्स बॉडी से खारिज हो जाते हैं, और फिर जब हम अगली सुबह उठते हैं, चाहे वो 3 या 4 घंटों की स्लीप होगी, आई विल फील फ्रेश। लाइक इफ आई कंपेयर कि मैं 10 घंटे सो रही हूँ बट आई एम नॉट फीलिंग फ्रेश बिकॉज द टॉक्सिन्स आर इन माई बॉडी, उसकी बनिस्बत अगर मैं 4 घंटे भी सो के उठ जाती हूँ मगर वो वक्त का ख्याल मैंने किया तो माई बॉडी इज फ्रेश। So the reason are the toxins which has to be released on time. It has to not releasing, so we feel lazy all the way, all through the day. Okay, Appa. So आपने बहुत ही बेहतरीन आज बहुत बेहतरीन बातें बताई हम लोगों को किस तरह से कि एक डिटॉक्सिफिकेशन जो होना अगर टाइम पे नहीं होता है तो हमें इसी वजह से यही खास हो जाए कि हम जो है रोजा रखने के बाद लेजी फील करते हैं। अगर हम वक्त के पाबंद हो जाए तो शायद ये जो लेजीनेस है वो खत्म हो जाए और हम रोजा रख के भी फ्रेश फील करें। तो आप बहुत बहुत शुक्रिया आपका, फिर से आपने वक्त निकाला हमारे लिए और आपने अपने इल्म से इस्तेफादा किया, और नाज़रीन से उम्मीद करते हैं कि वो शो को देखें और अमल करें, और इसी तरह यहीं पर शो को हम ख़त्म करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।